पहले हमारे पास आ जाता है डोम्स के तरफ से आने वाली 24 शेड में यहाँ पर BI डुअल कलर पेंसिल आ जाती है। अगर प्राइस रेंज की बात करें गाइस इसकी तो 120 रुपीज की आपको देखने को मिल जाती है। गाइस ये पेंसिल डुअल कलर में हो जाती है, यानी कि यहाँ पर आपको 24 शेड देखने को मिलते हैं। ये 12 ही पेंसिल है, यानी कि डबल कलर में आपको 24 शेड देखने को मिलते हैं। मैं आपको निकाल कर बताता हूँ गाइस। यहाँ पर ये देखिए काफी औसम तरीके की यहाँ पर पेंसिल निकल कर आ गई है। और कलर अप की बात की जाए तो गाइस यहाँ पर हर एक कलर आपको देखने को मिल जाता है। व्हाइट कलर मिल जाता है, ब्लैक मिल जाता है। और लेंथ की बात की जाए तो काय